हेलो एवरीवन। आज हम सीखेंगे टाइपिंग कैसे करते हैं। तो नाज़रीन, आज सबसे पहली क्लास है हमारी, आज सबसे पहला दिन है हमारा। हमने आज सीखना है कि टाइपिंग कैसे करनी है, और जल्द से जल्द टाइपिंग सीखने का मैं आपको तरीका बताऊंगा आज। सबसे पहले हमें ये जान लेना चाहिए कि ये जो हमारी रो है इसे हम बोलते हैं होम रो। ये वाली जो हमारी रो है जिस पे हम उंगलियां रखते हैं, ये है होम रो। मसलन कि जैसे आदमी घर से बाहर जाता है किसी काम के लिए, किधर भी जाता है वो घूम के अपने घर में वापस आता है। कहीं भी वो जाए, किधर भी जाए, उसको घूम के अपने घर आना है। हम कुछ भी टाइप करेंगे ऊपर या नीचे तो घूम के हम अपने घर में आएंगे, तो इसलिए इसे बोलते हैं होम रो। इससे जो ऊपर वाली रो है नाज़रीन, इसे हम बोलेंगे अपर रो। क्या बोलेंगे हम इसे? अपर रो। और जो ये सबसे ऊपर रो दिखाई दे रही है जिसके ऊपर नंबर लिखे हुए हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 से लेकर, इसे हम बोलेंगे नंबर रो। उसके बाद नाज़रीन, ये जो नीचे वाली रो है इसे हम बोलेंगे डाउन रो, बॉटम रो या डाउन रो। उसके बाद ये हमारा स्पेस वाला बटन है। उसके बाद ये 2 शिफ्ट वाले बटन हैं। ये एक कैप्स लॉक है, ये टैब का बटन है। तो नाज़रीन, सबसे पहले हमें सीखना ये है कि हम जल्द से जल्द टाइपिंग कैसे सीखें। तो मैं आपको 10 दिन के अंदर टाइपिंग करना सिखा दूँगा, सिर्फ 10 दिन के अंदर। तो नाज़रीन, हमें सबसे पहले करना क्या है? हमें सबसे पहले ये करना है, और नाज़रीन जिस ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर ले। और रोज़ाना की जो है एक क्लास आपको मिलेगी यहाँ पर इस चैनल में। तो अभी मैं बिना तखीर आपको बताता हूँ टाइपिंग कैसे सीखनी है और टाइपिंग सीखने का क्या तरीका है। तो नाज़रीन, चले हम पहले देखते हैं। ये हमने 4 उंगलियाँ ये वाली रख ली होम रो पे, ASD F। उसके बाद हम आ गए यहाँ पर, और यहाँ पर हमने आकर करना क्या है, होम रो में ये उंगलियाँ रख ली 4 इधर में। और स्पेस आपने जो भी आप हाथ इस्तेमाल करते हैं, मसलन आप राइट हाथ इस्तेमाल करते हैं तो आपको राइट थंब इस्तेमाल करना होगा स्पेस के लिए। अगर आप लेफ़्ट हैंड इस्तेमाल करते हैं तो आपको लेफ़्ट वाला थंब जो है वो इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो मैं जो राइट हैंड हूँ तो मैं राइट थंब ही इस्तेमाल करता हूँ। तो चलो मैं आपको बताता हूँ अभी। सबसे पहले हमने करना क्या है, ये 1 2 3 4 और ये थंब 5, और बाद में 1 2 3 4। यहाँ आप ऐसा भी कर सकते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9। 1 2 3 4 5 6 7 8 9। 1 2 3 4 5 6 7 8 9। तो नाज़रीन, कम से कम 3 से 4 घंटा, कम से कम 3 से 4 घंटा आपने लगातार टाइपिंग करनी है, मुसलसल टाइपिंग करनी है। और अगर आप थक जाते हैं तो आपने आधे घंटे के बाद फिर आधा घंटा टाइपिंग करनी है। आधे घंटे के बाद 10 मिनट ब्रेक ले लें या 15 मिनट ब्रेक ले लें। तो जैसे ही आप टाइपिंग करेंगे, आपकी ये जो हमारी उंगली हैं, इनके अंदर मसल्स होते हैं, और जो मसल्स होते हैं उनकी याददाश्त होती है। जैसे ही आप 2 से 3 घंटे ऐसे प्रेस करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। तो आपकी ये जो उंगलियां, ये इनके जो मसल्स हैं ना, उनकी याददाश्त में ये सेव हो जाएगा कि ये नंबरिंग कहाँ पर है और हमने कैसे टाइपिंग करनी है। तो ऐसे ही जो है ना आपकी स्पीड बढ़ती जाएगी, जैसा कि 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 1 2 3 4
5 6 7 8 9। तो नाज़रीन, जिसने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाली मज़ीद वीडियोज़ जो हैं मैं आपको 10 दिन के अंदर अंदर टाइपिंग सिखाऊंगा। तो आप जो है मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें और सब्सक्राइब करें।